कानून के हवाले से जो मेरे ऊपर जिम्मेदारी आयद की गई थी, मैंने इसको निभाया और इस निभाने में मेरे जो भी इसके साथ दिया जिन्होंने मुलाजिमों ने और जितने भी इन दिनों मेरे साथ इंटरेक्ट किया जिन्होंने, मैं उनका शुक्रगुजार। पूरे हाउस की तरफ से आज इस मौके पे आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस हाउस में इस ओहदे को संभालने के लिए शायद आप नेचुरल चॉइस और इसी बात का नतीजा है कि आज जब ऑनरेबल स्पीकर ने तजवीज़ पेश की और हाउस से पूछा कि जो आपके स्पीकर बनने के खिलाफ वोट डालना चाहें वो ना करें, एक ने भी आपके स्पीकर बनने के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाई। आपके तजुर्बे का, आपकी एक्सपीरियंस का सबको मालूम है। मैं सबसे पहले आपको शुभकामनाएं देना चाहूँगा अपनी तरफ से, हाउस की तरफ से और खास तौर से अपोजिशन जिसकी तरफ से आपको मुबारकबाद, बधाई, शुभकामनाएं। बहुत लंबे अरसे के बाद असेंबली दोबारा कॉन्स्टिट्यूट हुई है और हम सब की इस रियासत के लोगों की खुशकिस्मती है कि अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स, प्रतिनिधि चुन के इस ऐवान में भेजे हैं और इन सब रिप्रेजेंटेटिव्स का कस्टोडियन आज आपको मुंतखब किया गया है, आपको इलेक्ट किया गया है। जितने भी यहाँ पे ऑनरेबल एमएलएज हैं, सब ने आशाएं, उम्मीदें अब इस चेयर से रखनी है और हमें उम्मीद है जो आपका तजुर्बा है, जो आपका एक्सपीरियंस है जिंदगी का, उस एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करके, उपयोग करके आप इस हाउस को चलाएंगे। आपने लंबा अरसा इस हाउस में दिया है, रूलिंग में भी आप रहे हैं, ट्रेजरी बेंचेस में भी आप बैठे हैं और अपोजिशन में भी आप बैठे हैं। लिहाजा आप दोनों तरफ न्याय कर सकते हैं, इंसाफ कर सकते हैं, ऐसी हम आपसे उम्मीद रख रहे हैं। सबसे पहले तो हम आपको बधाई देना चाहते हैं पूरी पार्टी की तरफ से, और जैसे पूरे हाउस ने यूनानिमिटी दिखाई आपके इस चयन को लेकर, और सो नेचुरल भी है। मेरे ख्याल से इस हाउस में आपसे ज़्यादा कोई तजुर्बेकार भी नहीं, जिसने सारे अप्स डाउन्स इस रियासत के देखे हैं, और तकरीबन कोई फील्ड बचा हो जहां पर आपने काम न किया हो और इस रियासत को सही दिशा की ओर अपनी मदद न की हो। मैं तो यहाँ तक कह सकता हूँ कि
आप वाहिद एक हमारे स्टेट से एक एसेट है कि जिन्होंने न सिर्फ रियासत के अंदर कई फील्ड्स में रहबरी की, बल्कि आपने देश को भी, जब आप फाइनेंस मिनिस्टर थे और जीएसटी को लेकर पूरे देश में जब बहस चल रही थी, और उस वक्त भी आपने तमाम हिंदुस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर्स की क़यादत की। आप कई साल उस जीएसटी फोरम के चेयरमैन रहे। जनाब रासद साहब, आज एक बार फिर आपको बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई है इस हाउस की तरफ से। मेरी तरफ से मुबारकबाद। और ठीक कहा हमारे साथियों ने, आपसे बढ़कर और कोई मुनासिब रिप्रेजेंटेटिव नहीं हो सकता है इस बड़ी कुर्सी पर जो हम सब की नुमाइंदगी करे, जो इस हाउस का जो प्रेस्टीज है, मुकाम है, उसको आगे बढ़ाए। आज उर्से के बाद यहाँ खड़ा होने का मौका मिला तो लग रहा है कि जमहूरियत का चिराग धीमा तो पड़ा था लेकिन बुझा नहीं, और इस एतमाद के साथ हम आगे ये सफ़र जारी रख लेंगे आपकी क़यादत में। बहुत सीनियर मेंबर हैं, बल्कि मुझे याद है कि मेरे वालिद साहब मरहूम, उनके साथ भी काम किया है असेंबली में, और हम सबको इंशाल्लाह इंस्पिरेशन मिलेगी, सीखने को मिलेगा। मैं कोई तलक बात नहीं कहना चाहता हूँ, खुशी का मामला है, लेकिन कुछ हकीकत है कि जब पिछली बार हम इस हाउस में बैठे थे तो ये स्टेट थी, आज ही यूटी। मरकज़ की तरफ से सब लिया गया है, इस असेंबली ने कोई चीज़ नहीं लिया, इनकी पार्टी से लिया गया है। आज बहुत अहम है कि हम लोग एक दूसरे के लिए, दिस हाउस इज अ सम ऑफ पार्ट्स, व्हेन वी ऐड ऑल ऑफ दिस टुगेदर, ऑल द मेंबर्स, इट्स अ हाउस। जब तक हम एक दूसरे की इज्जत ना रखें तो शायद जिन्होंने ये सब कुछ लिया वो भी हमारी इज्जत नहीं करें। कि आप इस हाउस के कस्टोडियन हैं, तो पिछले 5 साल में जम्मू कश्मीर में सबसे बड़ी कैजुअलिटी जो है वो कहीं ना कहीं इस कौम की आवाज़ थी। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह इस हाउस में आपकी मसालत से, आपकी मदद से, आपकी सरपरस्ती में कश्मीर की आवाम को, जम्मू की आवाम को कम से कम आवाज़ मिलेगी। एंड जस्टिस ये नहीं कि हम मेंबर्स कम हैं तो हमें सुनवाई नहीं होती। It gives me pleasure to welcome all the newly elected members of the Legislative Assembly to the inaugural session of the Assembly. We gathered here after the successful and peaceful conduct of the first democratic elections in over a decade. These elections, the first since the abrogation of Article 370 in August 2019 and the reorganization of Jammu and Kashmir into Union Territory, are a critical milestone in restoring democratic governance after a period of political uncertainty. It is a testament to the enduring spirit of democracy, the strength of our institutions, and the faith that the people of this region have in their democratic representation through this assembly. It is a privilege to witness the restoration of this august house, which once again reflects the aspirations of the people of Jammu and Kashmir.
one of the most encouraging aspects of 2024 elections was the high voter turnout, reflecting the enduring faith of the people in democratic processes. The high turnout, particularly in regions that traditionally could not participate fully because of a vociferous minority sympathetic to separatist sentiments, indicates that the people of Jammu and Kashmir continue to see electoral participation as a means to voice their concerns and aspirations. The successful completion of the electoral process marks an epoch in the history of Jammu and Kashmir. This gathering and the swearing in of elected government in Jammu and Kashmir marks a moment of immense pride as it has not only strengthened the democratic fabric of our nation, but has also become a beacon of hope to all for a brighter and more inclusive future. For me personally, it is a moment of huge satisfaction when I assumed the responsibility of leading the administration 4 years ago. My foremost priority was to hold assembly elections so that there is an elected government. With the support of our political leaders, civil administration, security forces, Election Commission of India, and most importantly the people, we have successfully achieved this objective. This accomplishment is a matter of great satisfaction as I look forward to work together with you all. Of the Lieutenant Governor's address, they were to the members of the Jammu and Kashmir Legislative Assembly on 4th November 2024. Leader of the House, Janab Wazir Arkan Kadina, Mukhtalif political parties के parliamentary leaders और honorable member, मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने आज मुझे बड़ी राय इस पौधे के लीला के लिए मुंतखब किया। मुझे इस बात का शिद्दत से एहसास है कि एक बड़ा ओहदा अपने साथ बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी भी लाता है। आपने मुझे एक अजीम जिम्मेदारी सौंपी है और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि आपने मेरे साथ जो तवक्कुआत वाबस्ता की हैं, जो आपने जो ख्यालात का इज़हार किए उनको सुनकर मुझे एहसास हुआ मैं उन तवक्कुआत पर पूरा उतरने की हर मुमकिन कोशिश करूंगा। हम सबका पहला काम ये होगा कि हम इस मौजूद ऐवान का विकार और तकद्दुस हर मुमकिन कायम और दायम रखेंगे। इस ऐवान का तकद्दुस और विकार कायम होगा तो उससे हमारा बेकार भी बन जाएगा। हमारा बेकार बन जाएगा तो हमारी बात में बहुत असर होगा। हमारी बात पर असर होगा तो हमें आएगी तो जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज मिली है निभाने के लिए उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को निभाने में हमें आसानी